भाई जानवरों के फनी करना में देखने के लिए रेडी हो जाओ। अरे दीदी इतना क्यों डर रही हो, क्या देख लिया आपने? रुको तो हम भी देखते हैं। ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? वाह दीदी वाह दीदी। अरे मेढक भैया हमें भी माल सेट करवा दे यार, आप अकेले अकेले स्विमिंग पूल में मजे ले रहे हो। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? मैं नहीं बताऊंगा। ये भाई सब बंदर के लिए कुछ लाया है। अरे बंदर बच्चा देखो मैं आपके लिए क्या लाया हूँ। अरे मालिक दिखा दो। कैसे लग रहा है मेरा न्यू चप्पल? जोर बाजार से लाया हूँ, पूरा महंगा है। हाँ भाई पूरा मस्त लग रहा है, पूरा ऋतिक रोशन। थैंक यू। So please subscribe,